भैया हाँ भाई, जब से पंजा लाना स्टार्ट करा है ना तो हाथों से जॉइंट चटचट आवाजें आ रही है। यहाँ से हाँ देख, अगर ये तेरा पॉपिंग साउंड दर्द के साथ आता है, थोड़ा सा भी दर्द है इसमें, तो ये सीरियस हो सकता है, तो तू किसी फिजियोथेरेपिस्ट को दिखा। अगर ये पॉपिंग साउंड नॉर्मली है, दर्द नहीं आता इसमें, तो ये टेंशन की वजह से, जैसे हम घिस देते हैं ना हड्डियों को, उस वजह से भी होता है। और हाँ, ये ना थोड़ा इन्फ्लेमेशन की वजह से भी हो जाता है, तो तू अपनी डाइट में कुछ चीज ऐड कर सकता है। मैं बताता हूँ, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स ट्रिपल स्ट्रेंथ में लेना है तेरे को। अगर तू वेजिटेरियन है तो तेरे को लेना हल्दी वाला दूध। तो अगर तुम्हें भी ऐसी कोई और परेशानियां हैं आर्म रेसलिंग से रिलेटेड, तो मुझे कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम।